तेरी तो मेरा केक मत खाना। चलो यार, कार तो स्टार्ट ही नहीं हो रही, देखता हूँ क्या दिक्कत है। अरे वाह, पापा तो चले गए, अब मैं केक खा लेता हूँ। अरे वाह, मैंने केक ले लिया। चलो यार, अब मैं इसे खा लेता हूँ। बहुत मीठा है, खाकर मजा आ गया। चलो यार, मैं पीस भी खा लेता हूँ। अरे वाह, मैंने इसके अंदर पानी डाल दिया। अरे यार, मैंने तो पापा का सारा केक खा लिया। अब तो मुझे पापा मारेंगे, अब मैं क्या करूँ? आइडिया। चलो यार, मैं जेम्स की गोली लगा देता हूँ, इसके ऊपर लगा दी। अरे चलो, कार तो ठीक हो गई। चलो अब मैं जाता हूँ। अरे यार, मेरा केक आधा कैसे हो गया? तेरी तो मेरा केक खाया है तूने, अब मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा।